वेरी वार्म वेलकम ऑन हेल्दी नोनी चैनल में आपकी दोस्त एंड होस्ट नोनी जैन। गाइस वैसे तो मेरे चैनल का नाम हेल्दी नोनी है, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराती रहती हूँ, लेकिन इसके साथ ही फैशन, लाइफस्टाइल एंड ब्लॉगिंग से कंसर्न में मैं सोच रही हूँ आप लोगों के लिए कुछ कंटेंट लेकर आऊँ। आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये देखो घुमावदार ये चकाचौंध वाली मार्केट है, दिस इज पालिका बाजार। जी हाँ, पालिका बाजार आई हुई हूँ। वैसे तो मैं गेमिंग से कंसर्न आई थी, लेकिन आपने मेरा हेयर स्टाइल देखा होगा, ये कुछ चेंज हो गया है। इसमें ये चाउमीन जैसे बाल मेरे, ये देखिए जिगजैग वाले बाल जो हैं, और ये बाल मैंने अभी ये जिगजैगर से करवाए हैं। मैं आपको शॉप पर भी लेकर चलती हूँ, तो कहाँ से मैंने करवाए हैं ये देख सकते हैं आप मेरे पीछे ये शॉप है। और आपको थोड़ा सा मैं कैमरा एंगल चेंज करके भी दिखाऊंगी। पहले शॉपकीपर है, उनसे इंट्रोड्यूस कराती हूँ। हेलो, तो आप अपना नाम तो बता दो। हमारा नाम गगन कुमार है जी, गगन कुमार जी क्या सेल करते हैं बेसिकली? मैडम, मैं स्ट्रेटनर, कर्लर, क्लिपर, जिगजैग, विवर, सब ड्रायर वगैरह सब दिखाओ सब चीज़ें आपको मार्क ये करके। देखिए ऊपर में। ओके और ये जो आपको क्रिम्पर मैंने चेक कराया है, दोबारा से चेक करा सकते हैं। ओके। बढ़िया विवर बोलते हैं इसको। नहीं, ये बढ़िया है तभी तो आप माइक पकड़ो पहले जी तो जी, मेरा। माइक पकड़ लेंगे हम। हाँ बिल्कुल, ये बढ़िया है तभी तो आप मेरे बाल देख सकते हैं चाउमीन जैसे हो गए हैं, जिगजैग हेयर बहुत हो बढ़िया गए। चीज़ है। इसे हाँ। 2000 रुपये का सेल करते हैं, आफ्टर डिस्काउंट ओके। 1000 रुपीज़ का आपको मिल जाएगा ये। अच्छा, आप 1000 रुपये में दे रहे हो, मतलब ऐसे 2000 का होता है। 2000 इसमें काफी सारी क्वालिटीज भी होती है, मैंने सुना है ये ना। टॉप क्वालिटी का है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बढ़िया दिखाते हैं, अच्छी चीज़। अच्छा, दोबारा क्या भी कस्टमर आए। इसकी खासियत क्या है? इसमें सेरामिक और टेफ्लॉन दोनों मिक्स है, बाल को डैमेज नहीं करेगा, बाल को शाइन मारेगा यूज करने पे। टेम्परेचर भी कंट्रोल कर सकते हैं इसके अंदर में। ठीक है, लाओ एक बार नहीं, आप मुझे इसको करीब से या तो कैमरे के पास लाके दिखाइए, ऐसे करके दिखाइए, बताइए, ताकि लोगों को पता लग सके, लोग परचेज तभी तो करेंगे ना। इसको जिगजैग मशीन बोलते हैं, क्रिम्पर है, स्ट्रेटनर भी आता है हमारे पास में, कर्लर भी आता है। जी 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 जी, ओके। तो मतलब इसके अंदर दोनों तीनों चीजें अवेलेबल होती है, एक ही ये है? सिंगल वाला, दोनों तीनों वाला इफेक्ट नहीं करता, होता वो है, लेकिन ये काम नहीं करता ठीक से। ज्यादा अच्छा नहीं होता है। सेपरेट सेपरेट लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया काम बनेगा। जो अगर ये कंबाइन है वैसे कुछ तो काम करता ही होगा ये खाली गर्म होगा और कुछ भी नहीं। यार देखो, अपनी दुकान के सामान के बारे में ऐसे बोला कम बजट वाले भी आते हैं, उनको देना पड़ जाता है कभी कभी मजबूरी में, लेकिन ज़्यादा बेटर होगा आप सेपरेट ले तो ज़्यादा बेटर है, पैसा भी बचेगा। वैसे इसमें ये कितने का है? ये 500, 400, 300। अच्छा, इतना सस्ता है। और ये जो सेपरेट वाला ये आप 1000 का ये दिखा रहे हैं। 1000 के लेंगे तो तीनों आइटम 3000 की पड़ेगी और ये काम करेगी। ओके, ये 1000 का है। यार काम तो करता है, इसमें तो कोई दोहराई नहीं है। आपने देखा होगा कि मेरे बाल जो हैं और सच में अच्छे हो गए हैं, एक यूनिक लुक आ जाती है अगर आपको छोटी मोटी पार्टीज वगैरह अटेंड करनी है। और कितनी भी अच्छी पार्टीज हो यार, आप बाल आपके बहुत ज़्यादा क्लीन भी ना हो तो जिगजैग करके अपने बाल स्टाइलिश से बना सकते हैं। जैसे कहते हैं बालों की पफिंग कराते थे पहले लोग, है ना, उसी टाइप से रहती है। कुछ लोग आपको देसी तरीका भी बताएंगे कि रात को बाल धोकर सीधे सीधे बालों में वो टाइट टाइट चोटियाँ बना लो। तो यार इतनी मेहनत से अच्छा है कि जिगजैगर ले लो। जिगजैगर बोलते हो, क्या बोलते हैं इसको? इसको क्रिम्पर, जिगजैग बोल देते हैं। और बताइए आपके शॉपर और और क्या एक मिलता है? बॉडी मसाजर लेके आया था आपके लिए, ये ओके। 2500 रुपये का है, आफ्टर डिस्काउंट 1500 का मिल जाएगा। बढ़िया बॉडी मसाजर है, हाथ पैर पे सब पे मसाज कर सकते हैं। बॉडी को ऑयल क्रीम भी लगा करीब से सकते दिखा हैं, दो कैमरे में। हाँ, विदाउट क्रीम ऑयल के भी मसाज कर सकते हैं इसमें। ओके, विदाउट क्रीम बहुत ऑयल बढ़िया चीज़ है। जी। 5 अच्छा मिनट मसाज करने पे एकदम बॉडी को रिलीफ मिलेगा और बहुत आनंद आ जाता है इससे। अच्छा, इसको इसके लिए किसी पर्सन की भी नीड होती है कि ये वो खुद से करे भी कर या खुद सकते यूज कर लेते हैं खुद से हम? भी कर सकते हैं, और आजकल फैमिली में तो देखो 2-3-4 जने सबके पास ही रहते हैं, हाँ वो तो बात 2-3-4 मतलब मम्मी पापा जो भी है सब मिला के। नहीं, वो तो बात है। मैं आपको दिखा सकता हाँ, हूँ ये इसको। खोल कर दिखाते हैं दोस्तों, इससे ज्यादा क्लियर होता है चीजें, है ना, जब हम खोल कर देख लेते हैं किसी चीज को। ये देखिए मैंने प्लग कर दिया है इसको। हाँ, हाँ। और ये एक बार थोड़ा सा अपना बैक दिखाइए। लो, तो ये बना रहे खुद। अबे यार पूरा ये तो मतलब जैसे नहीं नहीं नहीं, और मैं नहीं इसमें करा कोई सकती। बच्चा है, बुजुर्ग है, लेडीज से आप स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं इसके अंदर में। अच्छा, इसके साइड इफेक्ट्स भी है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं यार, है, बॉडी मतलब मसाजर है ये, पूरा शरीर ऐसे वाइब्रेशन हो बहुत जाती है बढ़िया इसके है। इसमें अंदर। रनिंग करने की जरूरत नहीं, डेली खाली पेट 5 मिनट मसाज करने में पूरा पेट अंदर भी कर देगा ये। और अच्छा। बैक के लिए भी है इसमें हाथ पैर के लिए है, फेस मसाज भी कर सकते हैं, डेड स्किन भी रिमूव करेगा, स्क्रब भी लगा हुआ है। ओके, मतलब मुझे ऐसा लगता है ना, अगर आप लोग मान लीजिए डेली वर्कआउट नहीं कर पाते हैं और खाने पीने में ऐसी चीजें ऑयली वगैरह आप खाते ज़्यादा है ऐसी चीजें, तो आप लोग अपनी बॉडी को बिल्कुल फिट रख सकते हैं इन चीज़ों सरदार जी। के। अच्छा, कुछ हमारी बॉडी की ना कुछ नसें जो ब्लॉक्ड भी होती हैं, है ना, कुछ ब्लॉक नसें होती हैं, तो ये सबको मेरे ख्याल से खोल देता है। क्योंकि यार मैंने अभी 1 मिनट भी नहीं फील किया, मेरे ख्याल से 10 सेकंड भी
नहीं फील किया, तभी मेरे को ऐसे लगा कि मतलब हाँ यार, मतलब काफी कुछ हलचल सी हो गई है, ब्लड सर्कुलेशन थोड़ा फास्ट सा हो गया है। क्या प्राइस हो गई है? 1500 रुपए का है बस। ये 4 अटैचमेंट है इसके साथ। ये बॉडी, ये स्क्रब करेगा, ये हाथ पैर के लिए, ये फेस मसाज भी करेगा, और ये आपका बैक के लिए। ये आगे लगाना पड़ता है इसके अंदर? ये ऊपर से अटैचमेंट इस तरीके से निकल जाता है, और इसी तरीके से सब लोग वापस लग जाएंगे इस पे। ओके, तो मतलब जैसे हम लोग फेस पर अगर मानिए आपको ऑयल या क्रीम लगाना बॉडी पे, आप ये डस्टर लगा देंगे, ये क्रीम ऑयल को अंदर बाद में आप इसको वॉश कर सकते हैं। अच्छा यार, बहुत सारी चीजें सब साथ मिलेगा? सब साथ मिलेगा, अलग से लेना चाहे तो अलग से भी मिल जाता है। अच्छा, मेरे चैनल के अगर सब्सक्राइबर्स आएंगे तो डिस्काउंट दोगे? ऑलरेडी डिस्काउंट आएंगे तो मोस्ट वेलकम में, बहुत बढ़िया प्राइस मिलेगी। तो यार ये बहुत अच्छी चीजें लगी, दोनों ही चीजें मुझे अच्छी लगी इनकी। वैसे तो इनकी शॉप पे मेरे ख्याल से लगा दूंगा डिस्काउंट, और लाइटर भी है अगर आप और सेफ्टी के लिए भी 2-3 सुट्टे मारते हो तो यार वैसे मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि हेल्थ से रिलेटेड कैमरे पर कोई सुट्टे मारने वाला नहीं है। मार्केट के अंदर में कार में रखने के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए। चाइनीज नहीं, कोरियन है, लिखा चाइनीज में। तो भाई चाइनीज चीजें मत दिखाओ हमारे चैनल। ये आइटम है, ये स्टिक है। अच्छा, ये स्टिक बन जाता है सेफ्टी के लिए, झटके से खोले तो ये कार में रख सकते हैं आप। फैमिली के साथ कहीं जा रहे हैं, कुछ 19-20 बात हो गया तो ओके, अपनी रक्षा करने के लिए इसको खोल के मतलब आप गुंडे बन सकते हैं इससे। यही स्नैक के लिए भी होती है, मैंने काफी सारी मूवीज में देखा है। तो इसका क्या प्राइस है? ये 1000 रुपीज का है। अच्छा, तो परफ्यूम, लाइटर, मतलब अगर आप फीमेल तो काफी सारी आइटम्स होती है इनके पास। लेडीज सेल्फ डिफेंस के लिए भी एक आइटम है मेरे पास में, टीजर टॉर्च बोलती है, बैग में रख सकते हैं। जैसे आप देख रहे हैं, लेडीज कहीं भी जाए, मार्केट जाए, कॉलेज जाए, कहीं भी सेफ नहीं है, खासतौर पे दिल्ली के लिए। ओके, और कहीं डिफेंस करना पड़ता है, साइड में एक छोटा बटन है, इसको ऑन करते ही ये टीजर बन जाता है, ये शॉट मानिए किसी का तो बंदा कभी जिंदगी में पास नहीं आएगा, सेफ्टी पर्पस के लिए। करंट है इसके अंदर? जी, करंट है इसमें। अरे यार ये बहुत अच्छी चीज है यार, ये तो मैं लूंगी सच्ची में। चार्जेबल है ये। और दोस्तों, मैं सबसे पहला डिफेंस बता रही हूँ कि अगर पति परेशान करे तो एक करंट तो उन्हें लगाओ। अगली बार से आपके आगे हाथ में जोड़ेंगे और बोलेंगे मुझे माफ कर दे बेगम, बहुत हुआ। तो बहुत अच्छी अच्छी चीजें इन्होंने दिखाई है, काफी अच्छा लगा देखकर। और भी कुछ ऐसा स्पेशल है फीमेल्स के लिए? कुछ ऐसे परफ्यूम बताइए जो गिफ्ट में दे सकते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं चाहिए, अभी अपने बजट के अकॉर्डिंग चाहिए। 1 मिलियन लेडीज को मिल जाएगा। हाँ, आप इसको ओपन करके दिखाइए। तो गाँव अच्छा है, फ्रेग्रेंस तो अच्छी है इसकी। ये 1500 है, 1000 का है, 500 का, सबका अलग तो परफ्यूम अलग अलग रेट्स वाले हैं आप? अच्छा, ये देख सकते हैं मेंशन्ड है ये सारे परफ्यूम ग्लास में इनके। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे देखकर कि भाई इनकी शॉप पर काफ़ी सारी चीज़ें हैं फीमेल से कंसर्न। अगर आप भी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इनका एड्रेस, साथ में इनका फोन नंबर। वैसे शॉप नंबर 1 है, शॉप नंबर 1 है, गेट नंबर 1 के पास है, पालिका बाजार में डायरेक्ट आ सकते हैं। जी जी, और एड्रेस बता, अपना फोन नंबर बता दीजिए। 9654 976329। जी, वीडियो में भी आप इनका नंबर दे सकते हैं, बाकी डिस्क्रिप्शन में भी मैं प्रोवाइड करूंगी, आप आ सकते हैं, इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जिगजैगर तो एटलीस्ट लेना बनता ही है स्टाइलिश लुक देने के लिए। कैसा लगा व्लॉग आप बता सकते हैं यार, अगर आपको पसंद आया है तो मैं आगे की वीडियोस में भी मेंशन करूंगी, और आगे भी बहुत सारी मार्केट्स के व्लॉग, क्योंकि मैं जाती रहती हूँ अलग अलग जगह पर, आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी। आप बताइए किस आइटम के रिगार्डिंग आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, वो भी आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। बाकी ये व्लॉग कैसा लगा इसके लिए आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक देकर सपोर्ट कर सकते हैं, और साथ में अपने व्यूज रिव्यूज वगैरह वो भी मेंशन कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। आप लोग ये वाला वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो इनके फेसबुक पेज हेल्दी नोनी को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करना है, ताकि भैया को भी सपोर्ट मिल सके, आगे ऐसे शॉपकीपर्स की मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना सकूं, ठीक है ना, मुझे भी हौसला मिलना चाहिए। फिर हाजिर होती है एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।